السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن أن يبعث عليكم عذابا منه فتدعونه فلا يستجيب لكم. ترمذي عن حذيفة ومسند أحمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈائس پر تشریف فرما ناظم ضلع جناب خالد بہادر صاحب، امیر مقام خلوت جناب یوسف علی صاحب اور خواتین کے ذمہ داران اور دور دراز سے آئے ہوئے خواتین اور مرد و حضرات اور پیارے بچوں، جیسا کہ آپ تمام جانتے ہیں کہ آج وادی خدا کے اس مقام پر ایک تربیتی اجتماع کا جو ہے انعقاد عمل میں آیا ہے، اور اس میں ابھی آپ نے درس قرآن سنا جناب مصباح الدین صاحب سے، اور مجھے یہ ذمہ داری دی گئی ہے کہ درس حدیث پیش کروں. میں نے جو حدیث سنی ہے آج کے موضوع کی مناسبت سے، وہ دراصل ہمارے اس میسیج کو بتلاتی ہے کہ ایک مسلمان، ایک مومن مرد و عورت کے زندگی کا مقصد کیا ہو اور وہ اپنی زندگی کس طرح خرچ کرے. اللہ تعالیٰ نے کون سا راستہ ہم کو بتلایا ہے جس کو پکڑ کر ہم کو اپنی زندگی میں آگے بڑھنا ہے. اسی رسی کے ساتھ اگر ہم چلیں تو کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں جو ہے مغفرت کرے اور اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی مغفرت کرے. ابھی میں نے آپ کے سامنے جو حدیث پاک بیان کی ہے اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری زندگی ہے، تم نیکی کا حکم دیتے رہو اور برائی سے روکتے رہو ورنہ اللہ تعالیٰ تمہیں ایک ایسے خطرناک عذاب میں مبتلا کر دے گا کہ اس سے نجات پانے کے لیے تم اللہ تعالیٰ سے دعا کرو گے مگر وہ تمہاری دعاؤں کو قبول نہیں کرے گا. یہ آیت دراصل قرآن مجید کا وہ حکم جو سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھی ہے کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس، سورہ آل عمران میں کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتؤمنون عن المنکر وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، کہ تم وہ بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہے. تمہارا کام ہے لوگوں کا نیکیوں پر لوگوں کو نیکیوں پر نیکیوں کا حکم دینا اور برائیوں سے روکنا. تو یقیناً میں اور آپ اسی بنیادی حکم کے تحت ہم اللہ کے حکم پر چلتے ہیں اور اللہ کے اس دین کو قائم کرنے کے لیے ہم جد و جہد کرتے ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ اقامت دین ہی ہماری زندگی کا واحد راستہ ہے. اقامت دین کیا ہے؟ کہ ہم اپنی زندگی میں، اپنے ماحول میں، اپنے اطراف و اکناف میں اس طریقے کی زندگی گزاریں کہ ہم لوگوں کو برائیوں سے روکیں اور لوگوں کو نیکیوں کی دعوت دیں، خیر کی دعوت دیں. جہاں جس بات کی ضرورت ہے، جہاں جس چیز کی ضرورت ہے، اس حساب سے جو ہے ہم لوگوں کو صحیح راستے کی جو ہے ہم ترغیب دیتے رہیں. خاموشی کو، دور رہنے کو، اپنے آپ کو بازو ہٹا لینے کو عادت نہ بنائیں بلکہ اپنے ممکن حد تک اس بات کی کوشش کریں کہ لوگ جو ہے اللہ کی راہ پر چلیں، اپنی سوچ، اپنی زندگی اور اپنا عمل اللہ کے مطابق بنائیں. ابھی یہاں دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری زندگی ہے، تم نیکی کا حکم دیتے رہو اور برائی سے روکتے رہو ورنہ اللہ تعالیٰ تمہیں ایک ایسے خطرناک عذاب میں مبتلا کر دے گا کہ تم جو ہے نجات پانے کے لیے تم اللہ سے دعا کرو گے لیکن اللہ تعالیٰ تمہاری دعا قبول نہیں کرے گا. کتنا جو ہے اسٹرانگ انداز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کو پیش کیا ہے. اور اللہ کی قسم کھاتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نیکیوں کا
लोगों तुम नेकियों का हुक्म देते रहो, बुराइयों से रोकते रहो, वरना अल्लाह ताला एक ऐसे खतरनाक अजाब में मुब्तिला कर देगा कि इससे नजात पाने के लिए तुम अल्लाह से दुआ करोगे, तुम ऐसी आजमाइश में और ऐसे अजाब में तुम अपनी ज़िंदगी ही में मुब्तिला हो जाओगे कि तुम जो है दुआ करोगे, अल्लाह मुझे इस नजात, मुझे इससे नजात अता फरमा, मुझे अजाब से बचा। जब अल्लाह से दुआ करेंगे लेकिन अल्लाह ताला हमारी दुआ कबूल नहीं करेगा, माज़ुल्लाह। तो मालूम यह हुआ कि अल्लाह ये नेकियों का हुक्म देना और बुराइयों से रोकना एक मोमिन की ज़िंदगी का बुनियादी फरीज़ा है। इसी के लिए हम, मैं और आप यहाँ पर जुड़े हुए हैं, एक जमात के तहत में हम जुड़े हुए हैं और मुत्तहिदा तौर पर इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि हम जो है अकामती दीन को अपने ज़िंदगियों में, अपने माहौल में, अपनी बस्ती में और जहाँ कुछ भी कहीं भी हमारी जो है जिम्मेदारी दी जा रही है, हम किस नज़म से अदा कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में उम्मत मुस्लिमा के जिम्मे काम सुपुर्द किया है कि वो इनफरादी और इज्तमाही ज़िंदगियों में नेकियों को गालिब करे, बुराइयों को रोके। अगर वो अपने इस मकसद ज़िंदगी को फरामोश कर दे तो अल्लाह ताला दुनिया में उसे ऐसी सज़ा देते हैं जिसे दुआओं से भी नहीं टाला जा सकता। यानी अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर को बिल्कुल तरक कर देने की सज़ा ये है कि यह उम्मत गैर मुस्लिम अखवाम की महकूम बन जाएगी या मुस्लिम कौम के जालिम और बदकार अफराद उन पर हुकूमत करेंगे। ये सूरत हाल अल्लाह जलाल के गज़ब और गुस्से की मजहर है जिसे दुआओं से भी दूर नहीं किया जा सकता। अब आइए दो चार नुकात जो इस हदीस की जो है तशरीह के तहत मैं आपके सामने रखूँगा कि अगर हम इन ज़िंदगी में हमारा मकसद हम अकामत दीन को हम बना लेते हैं तो हम उसको जो है इसको अमली जामा किस तरह हम पहना सकते हैं। इसके लिए एक चार जो है बुनियादी उसूल हैं, ये बताकर जो है मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ। इसका पहला उसूल यह है कि आदमी जिस दीन को ज़मीन पर कायम करने के लिए उठे उसे सबसे पहले अपने जिस्म के ज़ाहिर और बातिन पर कायम करें। आप अपना ज़ाहिर और बातिन इस हिसाब से बनाएं कि आपकी ज़ाहरी अलामत से भी हमको ये मालूम हो कि आप जो है इस दीन के जो है फॉलोअर हैं और इस दीन के जो है आप रहनुमा हैं। जो अकामत दीन आपकी ज़िंदगी का मकसद है आपको देखने से भी ये मालूम हो, अपने हुलिये से भी ये मालूम हो कि आप जो है इस दीन के काम को लेकर आगे बढ़े हैं। वो शख्स माशरे को इस्लामी नहीं बना सकता जिसने अपना जिस्म मुस्लिम ना बनाया हो और बातिन पर कायम करे। वो शख्स माशरे को इस्लामी नहीं बना सकता जिसका अपना जिस्म मुस्लिम ना हो। जो शख्स लोगों को नेकी की दावत देने और बुराई से रोकने के लिए उठे सबसे पहले इन नेकियों पर खुद अमल करे जिसकी दावत उसने दूसरों को देनी है, उन बुरे कामों से दस्तबरदार हो जाए जिससे उसने दूसरों को रोका है। जिस शख्स की ज़िंदगी इसकी दावत पर गवाह ना हो, उसके खौल व अमल में हमाहंगी ना हो, वो ना सिर्फ दीन की कमजोरी और बदनामी का मूजिब बनता है बल्कि वो इस जुर्म की सज़ा आखिरत में भी भुगतेगा। तो मालूम यह हुआ कि इसका पहला उसूल यह है कि आप जिस दीन पे काम कर रहे हैं, जिस दीन के लिए काम कर रहे हैं, जिस अकामत दीन के लिए आप काम कर रहे हैं, उसका बुनियादी फरीज़ा यह है कि पहले अपने आप को उसके लिए तैयार करें, अपनी ज़िंदगी को ऐसी बनाएं, अपने घर में, अपने माँ, अपने औलाद में आप इस बात की कोशिश करें कि हम पहले सुबह हमारे घर में दीन कायम हो, जहाँ पर हम कुरान का मुतालिया करें, अहदीस का मुतालिया करें, घर का जो सिस्टम हो हमारा इस्लाम के जो है मुताबिक हो और जो है छोटी छोटी चीज़ों से हम बचने की जो है बुराइयों से बचने की हम कोशिश करें। आज की दुनिया में हम देखते हैं कि बहुत उस ज़माने में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में छोटे छोटे जो बुराइयां हैं जिसको गुनाह सगीरा कहते थे उसको बहुत बड़ा समझते थे। और आदमी को समझना भी चाहिए, छोटे गुनाहों से अगर आदमी बचेगा तो वो बड़े गुनाहों के बचने की कोशिश करेगा तो वो बड़े गुनाहों से जो है बचने में कामयाब हो जाएगा। आदमी को इस बात की कोशिश करना चाहिए कि जो है छोटे छोटे गुनाहों से, मिसाल के तौर पर एक गीबत ही को लीजिए, हम घर में बैठे हुए हैं और हमारे सामने जो है कोई है जो दूसरों की गीबत हमारे सामने कर रहे हैं या हमारे बच्चे किसी और की गीबत कर रहे हैं, इस मौके पर आपका क्या होता है, आपका जिम्मेदारी ये होती है कि ये फ़लाँ के बारे में बोल रहे हैं आप तो सही है मगर ये गीबत है, तौबा करो अल्लाह ताला से। दीन पे अमल करने का एक
बेसिक जो है बुनियादी शक्ल हो गई। तो इस पहला दिन पर चलने का जो पहला उसूल जो है ये बताया गया है कि जो है आप अपनी ज़ात पर और अपने घर में इस दिन को जो है सबसे पहले कायम करें। उस जैसा कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो अपने आप को और अपने बाल बच्चों को दोजख की आग से बचाओ। ये हुक्म है डायरेक्ट अल्लाह ताला का कि कू अन्फुसकुम, अपने आप को और अपने अहले आल को दोजख की आग से बचाओ। आपको बहुत ज़्यादा दूर की ज़रूरत नहीं है, सबसे पहली जो आपकी पूछ है वो अपने आप की और अपने घर वालों की पूछ है। इसके लिए हमें, मुझे और आपको जो है इस बात के लिए अपने आप को तैयार करना है। अब आइए दूसरा इस्लाम का जो है इसका जो तीसरा उसूल ये है कि अपने करीब तरीन रिश्तेदारों को दीन की तालीमात से आगाह करो। दाई इलल्लाह, उन्हें खलूस और मोहब्बत से दीन हक पर अमल करने की दावत देकर दावत दो। दीन की दावत देने का तरीक़ा ये सही नहीं है कि उन्हें एक दो बार जमा करके इस्लामी अहकाम सुना दें और बस, बल्कि इस मकसद के लिए उनसे मुसलसिल बार बार मुलाकातें होती रहें। लेकिन याद रहे कि दावत में तासीर दाई की अमल ज़िंदगी से पैदा होता है। मुझे और आपको कई बार ऐसे मौक़े सामने आते हैं कि हम कोई जो है इज्तिमा करते हैं, हमारी तरबियती इज्तिमा हम जो है इनेकाद करने की कोशिश करते हैं, हम लोगों को दावत देते हैं, मेहनत करते हैं, लेकिन फिर भी लोग उसमें से कम ही लोग जमा होते हैं। ऐसे सिचुएशंस का जो है हमको फेस करना पड़ता है, ऐसे मौके पर हम नाउमिद ना हो। आप बोले, आप दावत दिए फलां इस्तेमाम में आने के लिए, शिरकत के लिए आप दावत दिए, नहीं आए, कोई बात नहीं, आप जो है नाउमिद मत हो जाइए। जैसा कि अभी दरस कुरान में बताया गया कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 950 साल तक जो है अपनी उम्मत के पीछे दीन की दावत देते रहे, नाउमीद मायूस नहीं हुए। बस आखिरी जब आपका जो है 950 साल की उम्र के बाद जब अल्लाह ताला की अजाब को आपने दावत दी कि मेरी कौम ऐसी हो गई कि जो आपने दरस कुरान में सुना, तो इस बात की हमको कोशिश करना है, हमें पूरी उम्मीद होना है। आपका नज़रिया सही, आपका ईमान सही, आपका अमल सही, आपकी दावत सही, यही जो है आपके लिए काफ़ी है। आप इस बात के लिए कोशिश करिए, अपने आप की तरबियत कीजिए, मुतालिया कीजिए, अपने इल्म में इजाफा कीजिए और बेहतर तरीके से बोलिए। जब एक बार बोलेंगे नहीं आएंगे और एक बार बोलेंगे नहीं आएंगे, कम से कम तीसरी बार तो आएंगे। इस तरीके से हम जो है अफराद साजी करेंगे और जो है अफराद को बढ़ाएंगे। इसी तरीके से चौथा उसूल जो दावत दीन को कायम करने का है, वो अपने पड़ोसियों पर दीन की दावत का काम करें, उनसे मुसलसिल रखते हैं। दीन की बात बोलने में किसी किस्म की शर्मिंदगी होनी नहीं चाहिए, हमारी गुफ्तगू का मौजू वो बने। भाई कुरान की आप कितना मुताले आपको आता है, कुरान पढ़ना आपने सीखा है या नहीं, कुरान का तर्जुमा आपने कभी पढ़ा है या नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लम की सीरत कब पढ़े थे आप लास्ट टाइम, आपके औलाद को जो है कुरान का उर्दू ज़बान से वाकिफियत है नहीं, ये हमारी गुफ्तगू का अगर मौजू बना तो सामने वालों की ज़हनियत, उनकी सोच भी जो है बदल सकती। हो सकता है हमारे ऐसे पूछे गए सवालात से उनका जहन बदले और जिन चीज़ों में पीछे वो आगे बढ़ सकते हैं। वरना क्या है, आज के माहौल में हमारा जो और फिकर है, हम तो मसरूफ़ हैं, इंसानी दिमाग इंसान की पैदाइश से लेके इंसान की मौत तक मसरूफ़ है, वो सोता भी है तो जागता ही है दिमाग, और दिन में मुख्तलिफ मसरूफियात में रहे तो उस वक्त रहता, लोग मुलाकात आए तो उनकी उनसे बातचीत में भी दिमाग इस्तेमाल होता ही है, लेकिन हम उसको इस्तेमाल कैसा करते हैं ये मुझे और आपको जो है गौर व फिक्र करना चाहिए। चार मुलाकातें हुई, दो मुलाकातें हुई, बहस गुफ्तगू का मौजू एक पॉजिटिव अगर ना हो, बल्कि जो है लोगों की गीबत, लोगों के मसाइल, फलां ये बोले, फलां ने ये किया, उन्होंने ये किया, उन्होंने सलाम नहीं किया, वो फलां दावत करे उन्होंने हमको इनवाइट नहीं करे, हम भी दावत करेंगे उनको इनवाइट नहीं करेंगे, ये आज के माहौल की जो है गुफ्तगू का मौजू बन गया। तो मैं और आप जिस दिन से, जिस दीन के लिए हम की अहमत के लिए काम कर रहे हैं, हमारा नज़रिया जो है मजबूत हो, हमारी गुफ्तगू, हमारा कौल, हमारा अमल जो है ऐसा हो
जो अल्लाह के रास्ते को जाहिर करने वाला हो, तभी लोग जो है हमसे सोचेंगे कि अरे फलां के सामने ये बात करने से पहले हम सोचेंगे। दूसरी बात है अफ़ो दरगुज़र वाला मामला, कि छोटी छोटी चीज़ों को जो है हम अफ़ो दरगुज़र के ज़रिए से हम अपने ताल्लुकात को इस्तेवार रखें। माफ़ी, इतना अल्लाह क्या है, माफ़ करने वाले, माफ़ करने वालों को पसंद करते हैं। तुहिब्बुल अफ़्वा, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुवुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़ाफ़ु अन्नी, ऐ अल्लाह तो माफ़ करने वाला है, माफ़ करने को पसंद करता है, फ़ाफ़ु अन्नी, ऐ अल्लाह तो मुझे माफ़ फरमा। ये हमको कोशिश करना चाहिए कि लोगों के छोटे मोटे कुछ गलतियाँ हैं, आप अफ़ो दरगुज़र कर दीजिए। आपका मकसद क्या है, हमारा मकसद क्या है, हम अल्लाह की राह में बुला रहे हैं, हम अल्लाह की जो है बात उनके सामने कर रहे हैं, तो हम ये अफ़ो दरगुज़र के मामले को हमारे हम जो है अपनी ज़िंदगी का शेवा बनाएं और अपना ताल्लुक अल्लाह के साथ जो है ऐसा जोड़ें। लोगों से हमारी दोस्ती किस मकसद के तहत है, ना उनके सामने बड़ा बनने के लिए है, ना उनके सामने दिखावे के लिए, हमारा ताल्लुक सिर्फ इस वजह से है ये अल्लाह का हुक्म। ईमान के एक हदीस और आपके सामने जो है पेश करता हूँ, जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान की तकमील की जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चार अलामतें बताई। मन अहब्बा लिल्लाह, जिसने अल्लाह के लिए दोस्ती की। गौर से सुनिए और इस हदीस को याद रखिए, ये हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद हदीस है कि मन अहब्बा लिल्लाह, जिसने अल्लाह के लिए दोस्ती की। हमारी दोस्ती किस वजह से है, अल्लाह के लिए। अब उसके बाद उसका बिहेवियर अलग है, उसमें जो है उसका बिहेवियर अलग है, लेकिन उसका रेस्पॉन्स बराबर नहीं है। लेकिन आप क्या सोच रहे हैं, भाई अल्लाह के लिए हमारी दोस्ती है, उसकी ज़ात से हमारे को कोई दुश्मनी नहीं। वमन अबगदा लिल्लाह, कि जिसने अल्लाह के लिए दुश्मनी की, हमारी दुश्मनी इस वजह से है कि वो अल्लाह का दुश्मन है। आज टीवी पर हम जो है जो न्यूज़ में देखे हैं, राजा सिंह ने अल्लाह के रसूल सल्लम की जो है के शान में गुस्ताखी की, आज पूरी दुनिया पूरी उम्मत मुस्लिमा उसके खिलाफ़ ठहरी हुई है। किस वजह से है, हमारी कुछ ज़ाती दुश्मनी नहीं है ना, उसकी दुश्मनी जो अल्लाह का दुश्मन, जो अल्लाह के रसूल का दुश्मन, वो हमारा दुश्मन। तो वमन अबगदा लिल्लाह, उसके बाद तीसरी वमन अता लिल्लाह, जिसने अल्लाह के लिए किसी को कुछ दिया। आप पैसा कुछ खर्च कर रहे हैं, अपने रिश्तेदारों को अपनी ज़कात की मद से कुछ दिए, अब बोल रहे हैं बार बार कह रहे हो मैं उनको उता दिए उन्होंने एहसान फरामोशी करे, मैं उनको उता दिए उन्होंने एहसान फरामोशी करे। आप अल्लाह ये दिखाने के लिए किसी को दिए थे क्या? नहीं, अल्लाह के लिए दिया। आप जो भी दिए उसकी रज़ा आप किससे तलब करेंगे, अल्लाह से तलब करेंगे। वमन मना अल्लाह, अल्लाह के लिए किसी को रोका, आपने किसी को किसी काम के लिए रोका, किसी बात से रोका, तो आपका मकसद क्या है, ये अल्लाह ताला को नापसंद है, ये अल्लाह के रसूल को नापसंद है, इसलिए आपने इस काम को रोका। फ़कद इस्तकमल अल ईमान, उसने अपने ईमान को मुकम्मल कर लिया। मन अहब्बा लिल्लाह वमन अबगदा लिल्लाह वमन अता लिल्लाह वमन मना लिल्लाह फ़कद इस्तकमल अल ईमान, जिसने अल्लाह के लिए दोस्ती की, अल्लाह के लिए दुश्मनी की, अल्लाह के लिए किसी को कुछ दिया, अल्लाह के लिए किसी को मना किया, किसी को रोका, उसने अपने ईमान को मुकम्मल कर लिया। और एक मुसलमान मोमिन के लिए ज़रूरी इस बात ज़रूरत इस बात की है कि वह अपने ईमान की तकमील करे, कोशिश करे कि उसे अपने ईमान को मुकम्मल करे। इन्हीं चंद कलमात के साथ मैं जो है अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। Thank you.